हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप सब? मैं ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से हैं, जहाँ भी रहे खुश रहे आबाद रहे फ्रेंड्स। तो आज एक प्रिपरेशन वीडियो के साथ क्रंच वीडियो भी आएगी इसके साथ। तो ये देखिए पेपर है, ये फाइल पेपर जो होता है। तो इसमें मैंने बटर रोस्टेड जो है इसको मैं इसमें रखूँगी। और देखते हैं ये जैसा मुल्तानी रोस्टेड बता रहे हैं मार्केट में, वही उस तरीके से ये होती है क्या। इसको मैं अच्छे से रोस्ट करने वाली हूँ। रोस्ट करने के बाद इसका किस तरीके का रहेगा फिर हम देखेंगे। और इसको हम अच्छे से इसका फोल्ड करेंगे फ्रेंड्स। और अभी भी छोटी सी क्रंच वीडियो भी आएगी, इसको हम जब तक रोस्ट के लिए रख देंगे और एक क्रंच वीडियो बनाएंगे। तो प्लीज़ सपोर्ट करना फ्रेंड्स हमारे चैनल को, और पूरा वॉच कीजिए वीडियोस को। तो इसको मैं अच्छे से पूरा कवर करती हूँ। देखिए आप, इसको हम चूल्हे पे धीमी आंच पर रख देंगे। तो फ्रेंड देख सकते हैं आप, मैश कीजिए फ्रेंड्स और सब्सक्राइबर बनाएं हमारे चैनल। और वो रोस्ट होएगा तो हम एक छोटी सी क्रंच वीडियो आपके सामने लेंगे स्लेट आइटम्स और बटर की। अभी मेरे पास कुछ है नहीं, इसलिए मैं वीडियो रोज़ रेगुलर नहीं डाल पा रही हूँ। थोड़ा ऑर्डर किया है तो आने के लिए टाइम लगा फ्रेंड्स। तो प्लीज़ हमारे चैनल को सपोर्ट बनाए रखिए, सब्सक्राइबर बना रखिए और दुआ में हमें याद रखिए। तो चलिए फ्रेश क्रंच वीडियो का मज़ा लीजिए। अभी थोड़ी देर में एक क्रंच वीडियो आएगी और इसको मैं रोस्ट करने के बाद भी थोड़ी सकते हैं फ्रेंड्स। आप ये 10 मिनट के ऊपर हो चुका है और ये पेपर भी फट रहा है, देखिए नीचे से। तो इसको हम इसी तरीके से रखेंगे और चूल्हे को ऑफ कर देंगे। इसको हम निकाल देंगे इस तरीके से। पेपर काफ़ी बहुत ही गर्म है, देख सकते हैं किस तरीके से रोस्टेड। ये तो फुल रोस्टेड नाकोमट की तरह हो चुका है, देखिए आप। एकदम बहुत ही गर्म है। तो इस तरीके से एक छोटा सा प्रिपरेशन वीडियो हुआ है। और बहुत कमेंट भी है कि फर्स्ट बाइट स्वेलो कीजिए या स्वेलो वीडियो बनाइए। तो सॉरी फ्रेंड्स, मैं स्वेलो नहीं कर सकती और ना ही किसी को कहती हूँ। मैं ओनली क्रंच करती हूँ, एंटरटेनमेंट के लिए मैं वीडियो बनाती हूँ। तो प्लीज़ सपोर्ट बनाए रखना। और जो भी नए सब्सक्राइबर आए हैं, बहुत बहुत दिल से थैंक्स है उनको। और प्लीज़ हमारे सब्सक्राइबर और बढ़ाएँ और हमारे चैनल को सपोर्ट कीजिए। ओके, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़, बाय।